कहानी है, माँ बेटी की कहानी है। तो एक थी माँ और एक थी बेटी, और दोनों को नींद में चलने की आदत, और चले और बोले। तो एक रात ऐसा हुआ कि माँ बेटी दोनों नींद में चलने लगी और चलते चलते जाकर के बाहर बगीचे में टकरा गई एक दूसरे से। जब तुम नींद में होते हो तो क्या सक्रिय हो जाती हैं? गहरी वृत्तियां नींद में वो सक्रिय हो जाती हैं। तो ये माँ बेटी जाकर के बाहर बगीचे में टकरा गई, दोनों अभी नींद में ही हैं और लगी एक दूसरे को गरियाने। बेटी बोल रही है, तेरी वजह से मेरी जिंदगी खराब हुई है, तेरी जैसी माँ किसी दुश्मन को ना मिले। चुनिंदा गालियां। माँ ने भी बढ़िया खरी खोटी सुनाई कि तू पैदा हुई, तेरी वजह से मुझे 50 तरह की जिम्मेदारियां लेनी पड़ी, तू मेरी खाल का कोढ़ है, तू ये तू वो, जो भी। तो ये अपना गाली गलौज चल रही है। और तभी सुबह हो जाती है, मुर्गा बोलता कुकड़ू कू, दोनों जग जाती हैं। और जगते ही बिटिया कहती है, ओ माँ, तुम यहाँ क्या कर रही हो बाहर ठंड में? तुम्हें कुछ हो गया तो मैं जीऊंगी कैसे? और माँ कहती है, बेटी ये कोई तरीका है रात में ऐसे बाहर आने का? तेरी खातिर जीती हूँ, तुझे किसी की नजर लग गई तो मैं तत्काल मर जाऊंगी। ये आदमी का जीवन है, ऊपर ऊपर कुछ और अंदर अंदर बिल्कुल कुछ और। वो बस अपने आचरण को देखेगा ऊपर ऊपर से और उसको लगेगा कि मैं तो अच्छा ही आदमी हूं। वो कभी समझ ही नहीं पाएगा कि उसके मन की गहराइयों में कौन कौन से राक्षस पल रहे हैं, ठहाके लगा रहे हैं।